याद है ना, वो स्कूल से लौटते वक्त बारिश की वजह से तेरा रुकना, वहां से छुप छुप कर मुस्कुराते हुए मेरी ओर देखना ताकि मुझे पता ना चले। याद है ना, वो पहली बार तेरे मेरे नजर का मिलना और मिलते ही तुरंत दोनों का मुंह पलट लेना ताकि किसी को पता ना चले। याद है ना, वो हर कॉपी के पीछे हम दोनों का नाम साथ साथ लिखना, एक दूसरे के हर तस्वीर को ढूंढ ढूंढ के अपनी गैलरी में सेव करना एक प्रोफेशनल स्टॉकर की तरह। याद है ना, वो ट्यूशन में एक दूसरे के लिए सीट संभाल के रखना, सबसे नजरें चुरा के सिर्फ तुझसे नजरें मिलाना, चेहरे से हाल जान लेना। याद है ना, वो दुर्गा पूजा में तेरा साड़ी पहन के बाहर आना और आते ही तेरी आंखों का मेरा खोज करना ताकि मुझे तसल्ली मिले। याद है ना, वो पहली बार मेरा व्हाट्सएप में आई लव यू बोलना और बोलते ही तेरा तुरंत रिप्लाई आना कि इतनी देर क्यों कर दी, कोई और प्रपोज कर देता तो। याद है ना, वो पहली बार मेरे जुबा से तेरा और तेरे जुबा से मेरा नाम लेना, वो खाली सड़क पे चलते वक्त यूं ही एक दूसरे का हाथ थाम लेना तो बिछड़े हुए मुसाफिर की तरह। याद है ना, वो तू जो कहा करती थी कि बात चाहे कितनी भी छोटी हो उसे भुलाया नहीं जाता, और पता है ना ये दिल चाहे कितना भी रूठा हो उससे रुलाया नहीं जाता, तेरे मासूम चेहरे की तरह। याद है ना, वो रातें जिसमें नींद से ज्यादा बातें हुआ करती थी, वो मुलाकातें जिसमें मेरे हर नखरे पर तू फिदा हुआ करती थी, दो दिल एक जान की तरह। याद है ना, यूं तो बात से ज्यादा हम एक दूसरे से झगड़े किया करते थे, लेकिन कुछ घंटे बाद ही फिर से बात करने के लिए तड़पते थे, तो नादान बच्चों की तरह। याद है ना, वो हर कस में जो कभी हमने साथ में खाई थी, खैर अब तो वो पुरानी हो चुकी पर तब तो वो नहीं थी, एक नकारे हुए किताब की तरह। याद है ना, खैर यादों को जीने का हक तो सिर्फ एक राइटर को ही होता है, इसीलिए शायद अभी भी तुझे बहुत संभाल के रखता हूँ अपनी डायरी में, किस दिन तुझे फिर से जीने की ज़रूरत पड़ जाए और शायद शायद हमारी दास्तां तुझे फिर से याद आ जाए।